चलिए दोस्तों, मैं अंशुल शर्मा, मेरा नाम अंशुल शर्मा, और आज मैं इस वीडियो में आपको बताना चाहूँगा कि आप अपने नाम का रिंगटोन कैसे बना सकते हैं, वो भी बहुत ही अच्छा रिंगटोन। इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल पर जाना होगा। गूगल पर जा कर के आपको यह डालना होगा FDMR। यह डालने के बाद आपको सर्च के निशान पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपको दिखेगा कुछ ऐसा दिखेगा। आपको पहली वेबसाइट पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा दिखेगा। आपको कस्टम सर्च दिख रहा है। आपको 2 कस्टम सर्च दिख रहे हैं। आप किसी भी एक को चुन सकते हैं। मैंने पहले को लिया है, और जैसे कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, मेरा नाम अंशुल शर्मा है और मैं अपने नाम का रिंगटोन आपको बना के दिखाता हूँ। इसमें आप अपना नाम डालें। मैं अपना नाम डाल रहा हूँ। और देखिए, आपको हरे कलर में सर्च का निशान दिख रहा है। अगर आप इसे न दबाना चाहें तो आपके फ़ोन में भी जो कीपैड है या जो भी है, उस पर भी एक सर्च का ऑप्शन है, आप उसे भी दबा सकते हैं। मैंने इसे दबाया है और देखिए, आपको बहुत से नाम की रिंगटोन दिख रही है, और मैं दूसरे नाम की रिंगटोन को चूज करता हूँ। इसके लिए आपको इस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपको दिखेगा ऐसा, और आप नीचे जाएंगे। नीचे जाने के बाद आपको दिखेगा डाउनलोड का निशान। आप डाउनलोड पर दबा दें। अब मैं इसे आपको बजा करके दिखाता हूँ। और अगर आपको इसे डाउनलोड करना है तो आप 3 डॉट दिख रहे हैं आपको, इन पर क्लिक करें। यहाँ पर डाउनलोड का निशान आ गया है, लेकिन उससे पहले मैं आपको इसे चला करके दिखाता हूँ। इसके चला करके के लिए आपको ये चलाने का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। आप इस पर क्लिक करें। Mr. Anshul, pick your phone. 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 और देखिए, ये आपको मेरे नाम की रिंगटोन सुनाई दे रही है। आप अपना भी नाम डाल सकते हैं और इसे डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे मैं आपको इसे डाउनलोड भी करके दिखाता हूँ। ये डाउनलोड हो रहा है। देखिए ये डाउनलोड हो रहा है। देखिए, डाउनलोड कंप्लीट हो चुका है। और अब मैं इसे आपको दोबारा से चला करके दिखाता हूँ। देखिए देखिए Pick your phone. Mr. Anshul, pick your phone. Mr. Anshul, pick your phone. और आप भी अपने अलग अलग नाम के रिंगटोन इससे बना सकते हैं।